ਕਾਨੂੰਨ ਗਰੀਬ ਵਾਸਤੇ ਹੋ ਰਹਾ ਅਮੀਰ ਵਾਸਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੋ ਰਹਾ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਐਫਆਈਆਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸ਼ਿਵ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਭਤੀਜੇ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੈਸਰਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ ਮੀਡੀਆ ਵੀ ਆਇਆ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਡਰਦਿਆਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਸਪਲੀਮੈਂਟਰੀ ਜਿਹੜੀ ਐਫਆਈਆਰ ਨਵੀਂ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 120 ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਵਾ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੰਕਾ ਵਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅਸੀਂ ਅਲਟੀਮੇਟਮ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਵੀ 3 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਨਾ ਕੀਤਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਦੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਊਗੀ ਜੋ ਵੀ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਮੇਟੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਊਗੀ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਵਾਂਗੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਕੈਂਡਲ ਮਾਰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਪੈਗੰਬਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਸੀ ਇੱਥੇ ਆਪਸੀ ਪਿਆਰ ਬਹੁਤ ਸੀ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਮੱਥੇ ਤੇ ਕਲੰਕ ਆ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਚੈਲੰਜ ਆ ਆਪਣਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਸੀ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚੇ ਦੇ ਹੱਥ ਪੈਰ ਕੱਟੇ ਗਏ ਆ ਇਹੋ ਜੀ ਘਟਨਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਕਤਲ ਤਾਂ ਹੁੰਦੇ ਆਏ ਆ ਲਾਅ ਐਂਡ ਆਰਡਰ ਨਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਬੇਟੇ ਕੋਈ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾਕੀ ਵਰਦੀ ਦਾ ਡਰ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਥਣਦਾਰ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੀ ਜਿੱਤ ਬਚਾਉਣ ਆਉਂਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਆ ਬਾਦਲਾਂ ਦੀਆਂ ਬੱਸਾਂ ਥੱਲੇ ਕੁੜੀ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਫ਼ਤੇ ਬਾਅਦ ਮਰ ਜਾਂਦੀ ਆ ਅੱਜ ਵੀ ਮਖੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਜਿਹੜੀ ਦਿਆਲਪੁਰ ਦੀ ਸੀ ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਦੇ ਲਾਗੇ ਦੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ 'ਚ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਤੋਂ ਹਫ਼ਤਾ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਸੀਗਾ ਚੁੰਨੀ ਚੰਨੋ ਪਿੰਡ ਸੀਗਾ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੰਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਲੜਕੀ ਇਸੇ ਬੱਸ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਦੀਪ ਢਿੱਲੋਂ ਦੀ ਵਾਸੀ ਨਿਊ ਦੀਪ ਉਹ ਰੋਂਗ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹਦਾ ਡਰਾਈਵਰ ਸ਼ਰਾਬੀ ਸੀਗਾ ਉਹ ਕੁੜੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕੁੜੀ ਦੀ ਡੈੱਡ ਬਾਡੀ ਉੱਥੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕੀਤਾ ਸੀ ਰਾਤ ਦੇ ਹਨੇਰੇ ਵਿੱਚ ਆਣ ਕੇ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕੀਤੀ ਅਸਾਲਟ 'ਤੇ ਫਾਇਰ ਕੀਤੇ ਉਹਨੂੰ ਜਸਟੀਫਾਈ ਕਰ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਦੋਂ ਕੁੜੀ ਦੀ ਡੈੱਡ ਬਾਡੀ ਉਹਨਾਂ ਧੂ ਕੇ ਖੜੀ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਾਨਵਰ ਦੀ ਡੈੱਡ ਬਾਡੀ ਖੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਬੱਚੀ ਦੀ ਖੜੀ ਸੀਗੀ ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਸੀਗਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪੇ ਬੱਸ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਈ ਤਾਂ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਗੋਲੀਆਂ ਕਾਹਦੇ ਲਈ ਚਲਾਈਆਂ ਨੇ ਗੋਲੀਆਂ ਤਾਂ ਚਲਾਈਆਂ ਸੀ ਡੈੱਡ ਬਾਡੀ ਚੱਕਣ ਲਈ ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣੀ ਬੱਸ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪ ਅੱਗ ਲਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਝੂਠੇ ਕੇਸ ਬਣਾਏ ਅਸੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਜੰਗਲ ਦਾ ਰਾਜ ਆ ਕਾਨੂੰਨ ਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਅਮੀਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਗਰੀਬ ਵਾਸਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜੀ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟ ਪਾਲਿਸੀ ਆ ਬਦਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਲੱਡੂ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਜੀ ਦੋਵੇਂ ਰਲੇ ਹੋਏ ਆ ਜਿੱਦਣ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਆ ਬਾਦਲ ਦੇ ਘਰ ਮੈਮੋਰੈਂਡਮ ਦੇਣ ਜਾਂਦੇ ਆ ਤੇ ਬਾਦਲ ਸਾਹਿਬ ਦਰੀਆਂ ਵਿਛਾ ਕੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਲਾ ਕੇ ਚਾਹ ਬਣਾ ਕੇ ਦੋਵੇਂ ਪੁੱਤ ਦੇਖਦੇ ਸੀ ਉਹ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਦੋ ਰਹਿਵਾਂ ਨਹੀਂ ਗਈਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਭੁਲੇਖਾ ਪਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲਾਲਚ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ 1.25 ਲੱਖ ਨੌਕਰੀ ਕੱਢ ਦਿੱਤੀ ਆ ਬੁਢਾਪਾ ਪੈਨਸ਼ਨ ਵਧਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਅਤੇ ਕੈਪਟਨ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ 2-2 ਹਜ਼ਾਰ ਕਰ ਦੇਣੇ ਸਿੱਧਾ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੂਰਖ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਹੁਣ ਮੂਰਖ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਵੀ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਥਾਲੀ ਦੇ ਚੱਟੇ ਵੱਟੇ ਆ ਵੱਡੇ ਬੰਦੇ ਆ 40 ਸਾਲ ਕਾਂਗਰਸ ਨੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ 22 ਸਾਲ ਬਾਦਲਾਂ ਨੇ ਰਾਜ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਦੁਰਦਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ MLA ਜਿੱਦਣ ਇੱਥੇ ਰੈਲੀ ਸੀ ਉਹ ਚੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਲਾਉਣ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਕਰੂਗਾ ਜਿਹੜਾ ਅਕਾਲੀਆਂ ਦੇ ਉਲਟ ਬੋਲੂਗਾ ਉਹਦੀ ਗਿੱਚੀ ਫੜ ਕੇ ਮਰੋੜ ਦੇਵਾਂਗੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਕਤ ਆ ਪੁਲਿਸ ਆ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਬਾਅਦ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਜਿਹੜਾ ਸੋ ਕਾਲਡ ਬਾਦਲ ਦਲ ਆ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦੇਣਾ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ ਲਈ ਇਹ ਕੈਂਡਲ ਮਾਰਚ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਨਾ ਹੋਣ ਸਭ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਨਸਾਫ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਸਾਥ तक जाएगा सभी वॉलंटियर बड़ा आक्रोश है इसमें बड़े शांतिपूर्वक ढंग से हम इसको अंजाम दे रहे हैं लेडीज भी हमारे साथ काफी गिनती में है इसमें हमारे वो हमारी मेन मांग है जो भी कल्प्रिट है
उनको सख्त से सख्त सजा मिले। जो भी मोदी सरकार ने किया है आम आदमी पार्टी पे दिल्ली पे सारा हिंदुस्तान देख रहा है, इससे शर्मा घटना तो कोई हो ही नहीं सकती। सारे आम पता चल रहा है कि अरुण जेटली जी को बचाने के लिए ये सारे का सारा षड्यंत्र रचा गया है। देश के प्रधानमंत्री बोरकांड में अपना कहां जा रहे हैं, उसके बारे में क्या कहेंगे? वो तो पता नहीं कहां पे उलझे हुए हैं, विदेशों में उलझे हुए हैं, कभी इधर है। घर की सुध लीजिए मोदी साहब, सारा पंजाब कह रहा है, सारा हिंदुस्तान कह रहा है, विदेश का तो देखा जाएगा, वो विदेश मंत्री को दीजिएगा ना वो विभाग। कल सिख कौम दे विच एक बहुत ही खुशी की खबर आई जदों सरदार बरियाम सिंह जी 25 साल तो भी ज़्यादा समा जेल विच रह के उन्हां नूं एक महीने की परोल ते रिहा किया गया और इहदे विच पंजाब सरकार, सेंटर सरकार, सरदार आर पी सिंह दिल्ली और विशेष करके सरदार बलवंत सिंह जी रामूवालिया मंत्री साहब उन्हां दा दास धनवादी है। सारिया संगतों का जिन्हों ने सहयोग दिता धनवादी है, जिन्हों की अरदासा, जिन्हों की हिम्मत, जिन्हों के उपराले सदका और काका जसविंदर सिंह जी जिन्होंने रात दिन मेहनत करके ये सारी कोशिश करके सरदार बरियाम सिंह रिहा करवाया, एक बहुत ही वधिया शुरुआत है। असी चाहते हाँ कि उन्होंने भी पक्की रिहाई प्राप्त होवे, बाकी भी जेड़े जेलों में बहुत लंबे समय तो बंद ने, जिनी जिनी उन्होंने सज़ा हुई सज़ा पूरी कर चुके ने, पर अजे उन्होंने ना परोल मिली है ना रिहाई मिली है। उन्होंने भी इस कानून के अनुसार रिहाई करने वास्ते उपराले किए जान, भावें परोल दे के पक्की परोल दे के पक्की उन्होंने रिहाई की जाए, ता कि सिख कौम के कानून के प्रति सरकारां दे प्रति श्रद्धा ते भावना बनी रहे, क्योंकि सिख हमेशा ही जिस प्रांत विच, जिस सूबे विच, जिस कंट्री विच रहिंदा उसकी तरक्की वास्ते, उसकी खुशहाली वास्ते अपना बहुत बड़ा योगदान पाउंदा है और पाउंदा रहेगा, क्योंकि सिख कौम एक ऐसी कौम है जो हमेशा दिन ते रात अरदास करदी है नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे।
मैं UOW में गया हूँ और वहाँ FIR हुआ है उनके नाम के, जिनके नाम पे मैं गया हूँ, और उनका मार्केट में अभी भी नाम खराब है, 24 करोड़ का वही ब्रांच में किया है और दोनों मैनेजर इन्वॉल्व है। क्या नाम मैनेजर के? मैनेजर का नाम है मिस्टर कतुरिया और दूसरा मैनेजर का नाम है मिस्टर बाल गोपाल। दोनों को सस्पेंड किया गया है क्योंकि वही इसमें वो ब्रांच में वो लोग ने 90 करोड़ का किया है। आप लोन, आपने कितने रुपए के लोन के लिए अप्लाई? मैंने किया था 1 करोड़ के लोन के लिए और मेरे 2 घर रखे थे जिसका मार्केट वैल्यू 1 करोड़ 60 लाख था, और मैंने जो मेरे डॉक्यूमेंट दिए थे वो संजय सेठे के नाम पे दिए थे। और लेकिन ये लोन जो पास किया है बैंक ने, किस नाम से पास हुआ है, कितना लोन पास? मेरा एक फर्म है, प्रोपरेटरशिप फर्म है जिसका नाम है गुरु प्रसाद इंजीनियर्स, जिसका अकाउंट पहले मॉडल बैंक में सीसी के तौर पे था 18,19,000 का जो बैलेंस है, जिसमें मेरा पत्नी का फ्लैट जो अभी सील किया है वो वहाँ जमा था। मुझे ये बताइए कि जब आपने 1 करोड़ रुपए के लिए लोन के लिए अप्लाई किया तो 3.5 करोड़ पास किया गया, तो इसलिए आपको पूछा गया कि आप कैश जो चेक आया आपके नाम से आया? नहीं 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 नहीं, सीसी पास किया गया, मेरे से चेक पे सिग्नेचर किए गए जो मैंने किए, मुझे लगा कि वो आदमी अच्छा है और उन्होंने मेरे पीछे और 2 फ्लैट जलाए लगाए। कोई दोस्त लोग है जो इनका एक बड़ा सिंडिकेट है, इनसे मुझे डर लग रहा है क्योंकि आज मैं ये आपके पास आया हूँ। आज वो आदमी मिस्टर परदेसी जो कि मेरी बहन को, मेरी बीबी को मिलने के लिए नहीं दे रहे थे पुलिस, लेकिन वो मेरे फ्लैट में खड़ा था कब्जा करने के लिए, उनके साथ आज की अभी बोरीवली की ये सब रजिस्टर मैडम मिसेस सावन वो थी, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का अभी का AGM मिस्टर गर्ग उनके सामने था। मैंने उनको फ़ोन किया था रिक्वेस्ट करने के लिए, तो उन्होंने बोला, उन्होंने मेरे सामने परदेसी से बात की और मुझे बोल रहे थे कि पैसा उन्होंने पूरा दिया है। मतलब इतना उनका पहचान है बैंक में कि कोई भी मिडिल क्लास आदमी को लोग बेच खा सकते हैं, अभी भी बेच रहे हैं। समीर दास आज की तारीख में भी 2000 स्क्वायर फीट का ऑफिस में बैठ के ओशियारा पुलिस स्टेशन के सामने बड़े बड़े गाड़ियों में घूमता है और करीबन 9 से 10 फैमिली को बाहर निकाला उन्होंने। और ये जिन्होंने जिनका नाम मेरे साथ भी जुड़ा हुआ है ये लोन में, वो लोग भी आके बोल सकते हैं क्योंकि उनका भी फ्लैट उनको भी ऐसे ही गया है। एक का तो घर चला गया, बाहर रह लिया 2 साल से, 2 बच्चे को लेकर विधवा है, डिवोर्सी है। और दूसरा आदमी एक नसीर, वो बेचारा उसका 2 बेटी था, उसका दोनों बेटी का शादी कैंसिल हो गई, मुस्लिम में जमात में नाम खराब हो गया उसके लिए। ये इतना बड़ा सिंडिकेट है, इसके लिए मैं आपके पास आया हूँ, मेहरबानी करके मुझे न्याय दीजिए। खड़ा किया गाड़ी उन्होंने, स्टाफ को कन्फर्म हो गया कि दोनों जन यही हो गए, तो दोनों जन को चारों साइड से उन्होंने पूरा राउंड किया। उन्होंने पुलिस को देखा, उनको मालूम पड़ गया कि वो सब पुलिस वाले हैं, तो उन्होंने कोशिश किया वहाँ से भागने के लिए, लेकिन अपना स्टाफ अलर्ट था, वो सबके जगह पे उन्होंने जाम कर दिया और दोनों को अरेस्ट कर दिया। तो जिसके पास बुधवार वो टाइम मोटरसाइकिल मिली थी वो भी चोरी की थी। बाद में दोनों का सब पूरा इंटरवेंशन किया पूरा टीम ने, तो उनके पास से अभी तक 9 मोटरसाइकिल्स सब चोरी का मोटरसाइकिल और 11 अच्छे तरह कंपनी के मोबाइल फ़ोन इधर अलग जगह बेचे थे उन्होंने, वो सब रिकवर किया हुआ है। ये सभी का माल का कीमत 10 लाख रुपए है और उनका अभी और चालू है उनका इंटरोगेशन, जो मुंबई में और जगह वो कर सकते हैं, यूपी रोड गिरगांव साइड में भी मालूम पड़ा कि उन्होंने किया हुआ है, और अभी दोनों आरोपी अरेस्ट किया हुआ है, दोनों कस्टडी में हमारे, और उनका अभी चालू है इंटरोगेशन और कोशिश जारी है कि और चोरी का माल रिकवर किया जाए। ये दोनों आरोपी जो है उनका पहला भी रिकॉर्ड है, पहले भी उन्होंने केस किया हुआ है, वो सब अभी जस्ट उनको अभी अरेस्ट किया हुआ है और सब उसका तलाश जारी है उसके बारे में। और ये आरोपी जो है ये मोटरसाइकिल का लॉक तोड़ के, हैंडल लॉक तोड़ के गाड़ी किधर जो ऐसी जगह पे लगाने का कि जिधर साइड पे बिल्डिंग में पार्क के 2-3 दिन वॉश करने के, वो लोग बाद में कोई नहीं आने के बाद में वो गाड़ी डुप्लीकेट चाबी बनाकर वो गाड़ी लेके जाने की, बाद में गाड़ी का डॉक्यूमेंट बना के वो लोगों ने गाड़ी बेचा हुआ है। वैसे ही मोबाइल फ़ोन उन्होंने अलग अलग जगह बेचे थे, वो दोनों काम करते हैं, चोरी भी करते हैं और चोरी का माल भी बेचते हैं। सर ये जहाँ पर बेचा, अब जो लोगों ने माल खरीदे किया उनका तो कोई दोष बोला नहीं जा सकता, क्योंकि वो सब डॉक्यूमेंट बना के कच्चा बिल बना के ऐसे देते थे पूरा, तो किसको शक नहीं होता था कि ये माल चोरी का होगा, तो उनका खाली हमने वो स्टेटमेंट रिकॉर्ड किया हुआ है, किसको बंद नहीं किया हुआ है।